सबसे बड़ी गलती लोग करते हैं कि किसी भी मेडिकल पर जाके कोई भी सिरप लाकर पी लेंगे। ये चीज करना बहुत खतरनाक है और आज के टाइम में सबसे ज्यादा लोग ये कर रहे हैं। मेडिकल पर जाकर बोलते हैं कि भैया मुझे खांसी है, मुझे सिरप दे दो, और मेडिकल वाला कोई भी ऐसे उठा कर दे देता है। प्लीज इसको बहुत सीरियस लीजिए। यानी कि आपको सूखी खांसी है तो आपको सुपरसेंट दवा चाहिए, यानी खांसी को दबाने वाली सिरप। अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो कभी भी खांसी को रोकने वाली दवा ना ले, उसमें आपको एक्सपेक्टोरेंट दवा चाहिए, यानी आपके गले और फेफड़े में से जो बलगम को बाहर निकाले। अगर आप बलगम वाली खांसी को रोक देंगे तो इसमें क्या होगा कि बलगम जो है आपके फेफड़े में जमा हो जाएगा, जिससे इन्फेक्शन हो सकता है और जो निमोनिया का कारण बन सकता है, और बच्चों में समस्या बहुत ज्यादा होती है। ऐसी जरूरी हेल्थ टिप्स के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।